विस्कोफा सिरप, जिसका इस्तेमाल दोस्तों कफ की ट्रीटमेंट में डॉक्टर इस सिरप को प्रिस्क्राइब करता है। ये जो सिरप है दोस्तों, इसमें कंटेंट रहता है टार्बुटालाइन सल्फेट, ब्रोमेक्सिन हाइड्रोक्लोराइड, गुएफेसिन एंड मेंथोल सिरप। ये दोस्तों शुगर फ्री में आता है, ऑरेंज फ्लेवर इसमें रहता है दोस्तों। इस सिरप का इस्तेमाल दोस्तों कफ की समस्या को दूर करने के लिए किया जाता है। यदि आपको म्यूकस है, म्यूकस को बाहर निकल के लूज़ करके बाहर निकलता है और कफ को दूर करने के लिए डॉक्टर इस सिरप को प्रिस्क्राइब करता है। दोस्तों इस सिरप को कभी भी अपने मन से इस्तेमाल ना करें। ये डॉक्टर से प्रिस्क्राइब से लेने वाला एक दवा है।